हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। हम सभी लोग जानते हैं कि सर्दियां शुरू होते ही सबको कफ़ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है और ख़ास करके बच्चों में ये बहुत होती है। तो मैं आप लोगों को आज 2 रेमेडीज़ शेयर कर रही हूँ जो मैंने खुद ट्राई करके टेस्टेड है। ये बिल्कुल ये आयुर्वेदिक डॉक्टर की बताई हुई मेडिसिन हैं। 2 उनका नुस्खा था, उसको मैंने खुद ट्राई करा, मुझे फ़ायदा हुआ तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी इसको शेयर कर दूँ। और ये बिल्कुल घरेलू नुस्खा है, घर की चीज़ों से बना हुआ। तो पहले है मैं आपको इसकी गोलियां बनाना बताऊंगी कफ के लिए। सर्दियों में बच्चों का भी और बड़ों का भी होता है कि कफ जमा हो जाता है, साइनस की प्रॉब्लम होती है, हेडेक होता है, कफ ऐसा लगता है कि गले में फंसा हुआ है। तो इसके लिए पहले ये 2 चम्मच हल्दी का पाउडर, इसको स्लो फ्लेम पे रोस्ट करना है। स्लो पे ही करना है, तेज नहीं करना है। और इसमें कुछ घी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ हल्दी को रोस्ट करना है। दो रेमेडीज़ हैं। एक कफ सिरप टाइप बनेगा जो कि आप बड़े भी ले सकते हैं और बच्चों को भी दे सकते हैं। और दूसरी ये भी जो है इसकी गोलियां बनेगी, ये आप खांसी के लिए ये भी आप ले सकते हैं। इनको लेना कैसे है ये भी मैं भी आपको बताऊंगी। इसको एकदम स्लो हीट पे थोड़ा थोड़ा ये भूनना है जिससे ये जले नहीं। जब ये भुन जाएगा थोड़ा, तब इसमें ये 1/4 टीस्पून सोंठ पाउडर डालना है और इसको भी थोड़ा भूनना है। सोंठ भी और हल्दी दोनों ही आपको पता है कफ कोल्ड के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। अब इसके बाद इसमें हम गुड़ डालेंगे। इसको मैं थोड़ा बंद कर देती हूँ, तेज हो गया है। इसमें थोड़ा सा गुड़ और डलेगा, मैं इसमें से ले लेती हूँ। इसको थोड़ा सा गैस को जला देती हूँ। गुड़ थोड़ा सा पिघल जाएगा तो ये इसमें बाइंड हो जाएगा अच्छे से। अब इसको मैं थोड़ा रख दूंगी, ठंडा हो जाएगा, तब तक मैं आपको दूसरी रेमेडी बताती हूँ। अभी थोड़ा गर्म है, इसकी गोलियां बनाने में थोड़ा मुश्किल होएगा, थोड़ा सा इसको ठंडा हो जाने देते हैं।
इन गोलियों को आप 2-2 गोली, छोटी छोटी गोली बनाएंगे। सुबह आप खाली पेट ब्रश वगैरह करने के बाद आप इसको खाली पेट 2 गोली ले सकते हैं और इसको चूस चूस करके खाना है। और शाम को भी 4 बजे के करीब आप 2 गोली, अगर आपको खांसी ज़्यादा है तो आप शाम को भी 2 गोली ले सकते हैं। इसको चूस चूस करके खाना है। और छोटे बच्चों को आप 1 गोली दे सकते हैं और उनको भी बताइए कि चूस करके लें, टॉफ़ी के जैसे वो चूस करके उनको इस तरह से खाना है। तो इसमें जो जमा हुआ आपका कफ होता है वो सारा निकल जाता है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा गुड़ और डाल लेती हूँ। ये अब मैं दूसरी रेमेडी बताने जा रही हूँ। इसमें ये थोड़ा पतला बनेगा, आप इसको गर्म बना करके पी सकते हैं या इसको कफ सिरप के जैसा बना के रख भी सकते हैं। ये मैंने गुड़ लिया है, अब इसमें मैं थोड़ा पानी डालूँगी और इसको पिघला लूँगी। अब इसमें क्या क्या डालेंगे वो मैं आपको दिखाती हूँ। घर की 4-5 चीज़ें ही हैं बेसिक, वो डल करके। और वैसे भी हम पहले हमारे घर में दादी नानी ये हमें बना करके दिया करती थी, घरेलू नुस्खे हैं। ये गुड़ देखिए, और बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। बड़ों के लिए भी आजकल आप सुन रहे हैं बच्चों को इतना कफ सिरप में और इसमें सब में मिलावट हो रही है, तो सर्दियों में आप ये थोड़ा सा ये देंगे तो अच्छा रहेगा। अब ये देखिए पानी और गुड़ मैंने इसमें रख दिया। अब इसमें जो जो चीज़ें मैं डालूँगी वो आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने सौंफ पाउडर लिया है। अगर आप सौंफ साबुत भी डालना चाहें तो आप साबुत भी डाल सकते हैं, लेकिन बच्चों को दे रहे हैं तो अगर आप मिक्सी में पीसना चाहें तो आप पीस के भी पाउडर बना के रख सकते हैं, क्योंकि बच्चे सौंफ खाते नहीं है, फिर मुंह में आती है। तो ये मैंने सौंफ पाउडर लिया है, सौंफ पाउडर, और साथ में अजवाइन। लेकिन अजवाइन को आप पीसेंगे तो थोड़ी कड़वी लगने लग जाती है, तो उसको भी थोड़ा सा हल्का सा क्रश करके डाल सकते हैं। और ये सेंधा नमक है, तीसरी चीज़ इसमें सेंधा नमक गई। चौथी चीज़ ये सोंठ पाउडर है, जिंजर पाउडर। अगर ये नहीं है तो आप इसमें अदरक भी थोड़ी सी ग्रेट करके डाल सकते हैं। लेकिन जिंजर पाउडर रहेगा तो थोड़ा ज़्यादा चल जाता है। और फिर थोड़ी सी हल्दी। ये सब चीज़ें हमारे जो हमारा कफ जम जाता है, छाती में जकड़न होती है, गले में, और इसमें स्वेलिंग आ जाती है नसों में, तो इन सबको सांस लेने में हमें दिक्कत होती है, तो ये सब इन्फ्लेमेशन को भी कम करता है। और ये थोड़ी सी काली मिर्च। ऐसे मतलब विंटर्स में हमें याद है कि डैडी हमारे वो इस तरीके से गुड़ का रात में, जब हम लोगों का सब सोने का टाइम हो जाता था, दूध वगैरह सब पी लिया सोने के टाइम पे, उससे पहले ये गुड़ में ऐसे ही अजवाइन, सौंफ, हल्दी ये सब डाल के, वो साथ में उसमें थोड़े ड्राई फ्रूट्स डाल देते थे, कभी मूंगफली डाल देते थे, नारियल, और वो गरम गरम पीने के लिए देते थे। तो ये वही चीज़ें हैं, इसको आप ऐसे बना के रख लेंगे तो ये बच्चों के कफ सिरप का भी काम करेगा, आप उनको दे सकते हैं। अगर ये लगता है कि ऐसे बच्चे नहीं पी पाएंगे
तो आप इसको छान करके भी रख सकते हैं। थोड़ा इसको उबाला आने दीजिए, इसको थोड़ा पका लेंगे। ये देखिए ऐसे बन जाता है। ये पका करके, अगर ये लगता है कि बच्चे ये ऐसा नहीं पी पाएंगे तो आप इसको छान दीजिए। बच्चों को, छोटे बच्चों को देना तो आप इसको छान करके दीजिए। ये थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा, पक भी जाएगा। अजवाइन या सेंधा नमक है, ये हमारे कफ को बहुत निकालती है। और इसके साथ साथ अगर आपको बच्चों को छाती जकड़ी हुई है तो आप उनको एक पोटली में थोड़ी सी अजवाइन डाल करके और उसकी पोटली बना लीजिए और उसको बाद में गर्म तवे के ऊपर रख के उससे उनके चेस्ट की भी सिकाई कर सकते हैं, तो उससे भी उनका कफ निकलता है और बच्चों को आराम मिलता है। आप उनके चेस्ट पर है, पीठ पर है, सिकाई करिए और पैर के तलवे में, हाथ में थोड़ा उससे गरम गरम उनकी सिकाई। पहले आप किसी भी तिल के तेल से या सरसों के तेल से उससे अगर उनके चेस्ट पे और थोड़ा हाथ पैर पे मालिश कर देंगे तो उसके भी आराम मिलता है। आपकी ये हाथ की हथेलियाँ हैं और पैर के तलवे में बच्चों का तेल लगा करके उनकी अच्छी से मालिश कर दीजिए। फिर एक पोटली में थोड़ा अजवाइन डाल करके इसको बांध लीजिए और गरम तवा, रोटी बनाने के बाद गरम रहता है तो उसके ऊपर आप पोटली रख करके, सहने लायक जो होती है वैसे रख करके बच्चों के चेस्ट की सिकाई कर सकते हैं। ये रात में ही करना है बच्चे को सुलाते समय, उसको फिर एक्सपोज नहीं हो, हवा नहीं लगे उसको, तो उससे भी बहुत फ़ायदा होता है। देखिए ये इसको थोड़ा मैं धीरे इसको बनने देती हूँ, इसकी गोली बना के दिखाती हूँ। ये थोड़ा गर्म करके फिर से करना पड़ेगा, ज़्यादा ठंडा हो गया। अगर आप नहीं भी है तो आप इसको ऐसे भी थोड़ा थोड़ा सा ये ले करके खा सकते हैं, और अगर प्रॉपर गोली बनानी है तो इसकी गोली भी बना सकते हैं। मैं एक बार इसको और गर्म करके दिखाती हूँ। ठंडा हो गया ये। आप ऐसे भी स्टोर कर लेंगे तो थोड़ा थोड़ा सा ऐसे भी उठा के खा सकते हैं। विंटर्स ज़्यादा है तो ये ठंडा होके तुरंत हो। आप ये इतनी बड़ी बड़ी गोलियां बना लीजिए इसकी। एक मिनट, थोड़ा ज़्यादा ही ठंडा हो गया। आपको ये इसकी गोली बना के दिखाती हूँ जब तक ये पिघल रहा है। गरम गरम गुड़ है, बहुत ज़्यादा गरम भी होगा तो आपकी उंगली में चिपकने का डर रहता है, तो इसलिए इसका भी ध्यान रखिएगा, बहुत गरम भी ना हो। देखिए फिर ठंडा होने लग गया वो। इस तरह से आप इस साइज़ की छोटी छोटी गोलियां बना लीजिए इसकी, और 2 गोली सुबह और 2 गोली शाम को चूस करके लेना है इसको। ये गरम गरम में ही आपको बनानी है, ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो फिर ये चिपकेगा नहीं।
चलिए बाकी की मैं भी बनाती हूँ। ये इस तरह से इसकी गोलियाँ बन गई और बच्चों को ये एक गोली देनी है, चूस करके उनको बोलना है खाने के लिए, और बड़ों को 2 गोली सुबह खाली पेट लेना है और शाम को भी 4-5 बजे के करीब, शाम की आपकी चाय से पहले आप इसको ले सकते हैं। आई होप आपको ये मेरे आइडियाज़ जो हैं ये पसंद आए होंगे। ये दादी माँ के नुस्खे हैं और पुराने से प्राचीन काल से ये चले आ रहे हैं, तो इनको आप अपनाइए और घर में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। बच्चों और बड़ों दोनों के लिए फ़ायदेमंद है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।